Good morning, children. Today we are going to learn chapter 2 Animals, Birds from your GK book. Now, children, in this chapter we will learn about the birds. So, now let's start. Birds have feathers, wings, and they can lay eggs. Children, birds have feathers. अब birds के क्या होते हैं? पंख होते हैं, wings होते हैं ना, तभी वो fly करते हैं children. And they can lay eggs. और children जो birds होते हैं वो eggs भी देते हैं. And birds travel in a flock and there are about 10,000 different species of birds throughout the world. दैट मीन्स जो बर्ड्स होते हैं ना वो ट्रैवल करते हैं. ट्रैवल मतलब घूमते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं इन अ फ्लॉक. अब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फ्लॉक हियर? फ्लॉक का मीनिंग होता है इज अ गैदरिंग ऑफ अ ग्रुप ऑफ सेम स्पीशीज ऑफ एनिमल्स. यानी एक सेम एनिमल्स जो होते हैं वो एक ग्रुप में एक साथ उड़ते हैं. एंड चिल्ड्रन, स्पीशीज होता है अलग अलग प्रकार के बर्ड्स को हम स्पीशीज़ कहते हैं, यानी कि एक तरह से नस्ल. अगर पिजन है तो एक सारे पिजन झुंड में उड़ रहे हैं, ग्रुप में उड़ रहे हैं. अगर स्पैरो है, ऐसे ही पैरट्स हैं, क्रो है. तो इसी तरह से स्पीशीज़ होता है जाति, एक प्रकार से नस्ल. ओके, सो देयर आर अबाउट 10,000 डिफरेंट स्पीशीज़. तो कितनी प्रकार की नस्ल होती है? 10,000 अलग अलग. Okay, throughout the world. Now come, let us learn more about them. Now children, although most birds fly, all don't. कई birds होते हैं fly करते हैं, लेकिन children कई birds ऐसे भी होते हैं जो होते तो birds हैं but they cannot fly. Some birds that don't fly are penguins, kiwis and ostriches. Now children, these are the birds they cannot fly. Penguin, kiwi and ostrich. Children, ये birds होते हैं but they cannot fly. लेकिन ये उड़ नहीं सकते. और bird का नाम सुनते ही हमें क्या लगता है? Bird, that means कि उड़ने वाला पक्षी. But children, penguin, kiwis and ostrich ये उड़ते नहीं हैं. Okay? Penguins actually spend a good portion of time in water as they can swim very well. Now children, this is the quality of penguins. कि जो penguins होते हैं वो एक quality portion of time, एक अच्छा टाइम पानी में spend करते हैं as they can swim very well, क्योंकि उनको तैरना बहुत अच्छे से आता है, बहुत अच्छे से swim करते हुए जाते हैं वो. ओके, एंड चिल्ड्रन, ऑस्ट्रिचेज आर वेरी फास्ट रनर्स. रनर्स मतलब भागने वाला. तो जो ऑस्ट्रिचेज होते हैं उनको हम बहुत फास्ट रनर्स कहते हैं. ओके, नाउ इन ओल्डन डेज पिजन्स यूज्ड टू एक्ट एज मैसेंजर्स. इन ओल्डन डेज यानी कि पुराने दिनों में जो पिजन्स होते थे ना वो कैसे वर्क करते थे? एक मैसेंजर की तरह वर्क करते थे. नाउ चिल्ड्रन, मैसेंजर कौन होता है? जो आपका मैसेज एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाए, उसको मैसेंजर कहते हैं. सो ओल्डन डेज में पिजन यूज टू एक्ट लाइक दिस. हमारे जो पिजन्स हैं ना ये ऐसा काम करते थे एज अ मैसेंजर की तरह. सो एज पिजन्स कैन फ्लाई विद अ लॉट ऑफ स्पीड, इट मीन्स कि जो हमारे पिजन्स होते थे ये बहुत ही स्पीड में उड़ते थे. ओके, एंड दे आर यूज्ड फॉर रेसिंग, और रेसिंग में भी यूज़ होते थे. नाउ चिल्ड्रन, इन मैनी कंट्रीज पिजन्स रेसिंग इज ऑल्सो अ स्पोर्ट. अब जो पिजन रेसिंग होती है ये कई कंट्रीज में एज अ स्पोर्ट भी करी जाती है. ओके, नाउ चिल्ड्रन, हेयर आर सम फैक्ट फाइल. फैक्ट फाइल दैट मीन्स जो चीज़ें फैक्ट में होती हैं. नाउ वी विल डिस्कस इट. फर्स्ट इज अ हमिंग बर्ड कैन फ्लाई बैकवर्ड्स बट इट कैन नॉट वॉक. मीन्स जो हमारा हमिंग बर्ड होता है ना चिल्ड्रन, फर्स्ट थिंग यू हैव ऑलवेज रिमेंबर, हमारा हमिंग बर्ड सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड होता है. बट जो हमारा हमिंग बर्ड होता है ना वो उल्टा उड़ता है, कैन फ्लाई बैकवर्ड्स. ओके, वो उल्टा उड़ता है बट इट कैन नॉट वॉक, लेकिन वो चलता नहीं है. ऐसे ही डव्स आर कंसिडर्ड एज सिम्बल्स ऑफ पीस, लव एंड हार्मनी. अब जो डव्स होते हैं, दिस इज द पिक्चर. सो डव्स आर कंसिडर्ड, डव्स ऐसे बर्ड्स को हम क्या मानते हैं? इनको देखते ही हमें क्या फील होता है? पीस, शांति, खुशी, प्यार, अच्छा लगता है ना हमें.
सो doves आर कंसिडर्ड मतलब उस तरीके से उनको लिया जाता है, समझा जाता है, माना जाता है. सिंबल ऑफ, चिन्ह, शांति का प्रतीक, खुशी का प्रतीक. ओके. नाउ चिल्ड्रन, द ऑस्ट्रिच इज द लार्जेस्ट एंड द हेवीएस्ट बर्ड ऑन द प्लैनेट. एंड दिस इज द वन थिंग फॉर ऑस्ट्रिच, कि जो हमारा ये ऑस्ट्रिच होता है, दिस पिक्चर विच यू हैव सीन इन द बुक, दिस इज द पिक्चर ऑफ ऑस्ट्रिच चिल्ड्रन. ऑस्ट्रिच इज द लार्जेस्ट एंड द हेवीएस्ट बर्ड ऑन द प्लैनेट. ऑस्ट्रिच हमारा लार्जेस्ट बर्ड भी है और हेवीएस्ट बर्ड भी है प्लैनेट पे, अर्थ पे. ओके चिल्ड्रन. नाउ चिल्ड्रन, I hope you all have understood this chapter. So all of you have to read it carefully at home. And children, in next video we will discuss its back exercise. Okay. Bye. Have a nice day.